हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू न्यू वीडियो, सेकेंड वीडियो लेक्चर और पार्ट सेकेंड ऑफ यस्टरडेज प्रीवियस वीडियो लेक्चर, दैट इज इक्वेशन ऑफ फ्री फॉल। टुडे वी आर गोइंग टू टेक पार्ट सेकेंड ऑफ फर्स्ट इक्वेशन, दैट इज इक्वेशन ऑफ फ्री फॉल। टू स्टडी इट वील हैव टू नो वॉट इज मीन बाय फ्री फॉल इन डिटेल। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस इट इन डिटेल बिकॉज इट इज सो इम्पॉर्टेंट फॉर योर फर्दर एग्जामिनेशन टू। सो फ्री फॉल, वॉट इज मीन बाय फ्री फॉल? Free fall is nothing but the when object is falling freely toward the ground or toward the surface of the earth is known as free fall. What is meant by free fall? When object fall freely toward the surface of the earth is known as free fall. For that, when objects start moving toward the surface of the earth, at that time the acceleration is nothing but the acceleration due to gravity. Means here acceleration is represented by acceleration due to gravity. Now in second, what we are doing over here, see this, A we have taken as a G. For that I have taken one figure, that one object is there which is at certain height of H, which is falling toward the surface of the earth, that is here, towards here. So when the object start falling, at that time we have taken its another position over here. The total distance of object which is object has covered, that is H. The above surface distance we have taken as X. So we know very well, if upper sided distance is x, then lower sided distance is h minus x. See, देखो क्या है, total distance हमारा h लिया है, ऊपर से लेके b point तक, मैं इसको नाम भी दे देता हूँ a, b and c. a से लेके b point तक उसने displacement कितना किया है, h जितना, या फिर उसका height कितना है, तो x जितनी है, and remaining height कितना रहेगा, then h minus x. So now to calculate this, remember one more thing, that is initial velocity of an freely falling object is always taken as zero. कैसे देखो, ये ऐसा हो ही नहीं सकता कि object चल ऐसा एक जगह पे रुके वाला है। अब यहाँ पे कोई object रुके वाला नहीं है, directly गिरना शुरू हो गया, directly गिरना शुरू हो गया, ऐसे नहीं होता है। Object initially rest पे ही रहेगा, rest से वो क्या करेगा, नीचे down towards earth की तरफ आना शुरू कर देगा। So that's what initial velocity is taken as zero. A is taken as G, where G is nothing but the acceleration due to gravity. So now what we are going to do this, we have to find out energy at point A, energy at point B and energy at point C. To find it out energy at point A, so total energy at point A, comma total energy at point B, sorry, total energy at point B and total energy at point C. This 3 points energy we have to calculate. To calculate total energy at point A, what should we have to do? See this, first of all, we know very well, total energy is nothing but the kinetic energy plus potential energy. What is meant by total energy? Total energy means what? Entire energy which that body has stored. So there are two kinds of forces are there, or energies are there. Initially kinetic energy was there, or final potential energy was there. Potential energy causes object due to some certain height above the earth surface, and kinetic energy causes due to motion. काइनेटिक एनर्जी प्लस पोटेंशियल एनर्जी इसलिए लिया जाता है क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी ऑब्जेक्ट हाइट पे से गिर रहा है इसलिए पोटेंशियल एनर्जी, और गिरते वक्त वो वेलोसिटी एक्वायर कर रहा है इसलिए उसकी काइनेटिक एनर्जी भी हम लोग यहाँ पे लेंगे। अब देखिए इसको हम लोग कैलकुलेट कैसे करेंगे। सीरीज फर्स्ट ऑफ ऑल ए पॉइंट पे निकाल लें तो सब कुछ ए पॉइंट का ही आएगा, काइनेटिक एनर्जी एट पॉइंट ए एंड पोटेंशियल एनर्जी एट पॉइंट ए। टू कैलकुलेट काइनेटिक एनर्जी एट पॉइंट ए, वॉट वी हैव टू डू दिस, वी हैव टू टेक द फॉर्मूला हाफ एम वी स्क्वायर। बट at what point, at what position, that is position A. So at position A, object is at rest, means its velocity also becomes zero. So kinetic energy at point A is equal to half m into zero square. Zero ka square, zero. Zero into m, zero. Zero divided by two, zero. Means kinetic energy at point A is equal to zero. Kya aaya kinetic energy at point A pe? Zero. What is the kinetic energy at point A? That is zero. Now what we are going to do this, we have to calculate potential energy at point A. A point पे potential energy कितनी है वो हम लोगों को यहाँ पे find out करना है। अब इसको find out करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, देखो सबसे पहले लेते हैं potential energy। क्या है potential energy का formula? Potential energy at point A, that is mgh. यहाँ पे m mass, g is gravity and h is height. क्या करो बच्चों, ये काइनेटिक एनर्जी एंड पोटेंशियल एनर्जी, इसको आप क्या करो, इस वाले फॉर्मूला में रख दो, फर्स्ट वाले में रख दो। तो हम लोगों को वैल्यूज़ क्या मिलेंगे, टोटल एनर्जी एट पॉइंट ए इज इक्वल टू
काइनेटिक एनर्जी एट पॉइंट ए क्या आई है, काइनेटिक एनर्जी एट पॉइंट ए जीरो, प्लस पोटेंशियल एनर्जी क्या आई है एम जी एच. सो टोटल एनर्जी इज इक्वल टू जीरो प्लस एम जी एच. सो टोटल एनर्जी एट पॉइंट ए इज इक्वल टू एम जी एच. क्या आई हमारी टोटल एनर्जी ए पॉइंट पे, एम जी एच. अभी हम लोग निकालेंगे, ये देखो ये फर्स्ट पॉइंट पे की एनर्जी हो गई है ए पॉइंट पे की, दैट्स व्हाट ए हैव टेकन. अभी हम लोग क्या करते हैं बी पॉइंट पे की एनर्जी निकालते हैं. तो बी पॉइंट पे की एनर्जी निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, वही फॉर्मूला यूज़ करेंगे ये वाला, बस ए की जगह पे क्या होगा बी होगा. सबसे पहले निकाल लेते हैं काइनेटिक एनर्जी एट पॉइंट बी विच इज़ हाफ एम वी स्क्वायर. अब आप बोलोगे सर ऑब्जेक्ट जो है ना मोशन में आ चुका है, ऑब्जेक्ट ऑलरेडी मोशन में आ चुका है, आया है ना ऑब्जेक्ट मोशन में, लेकिन लेकिन वेलोसिटी यहाँ पे जीरो पकड़ सकते हैं कि बी पॉइंट पे नहीं, कुछ तो होगी डेफिनेटली, कुछ ना कुछ तो वेलोसिटी होगी. तो वो क्या वेलोसिटी होगी, तो उसको निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला है वी स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस टू ए एस. देखिए कितने इंपॉर्टेंट है काइनेमेटिक के इक्वेशंस, यहाँ पे भी हम लोगों को यूज़ करना है ईच एंड एवरी प्लेस अप टू वेन एवर यू आर स्टडिंग फिजिक्स. इन दैट काइनेमेटिक इक्वेशन यू मस्ट हैव टू यूज इट. नेक्स्ट नाउ व्हाट यू आर गोइंग टू डू दिस, यू जस्ट डू वन थिंग दैट इज वी स्क्वायर इज इक्वल टू यू, यू हेयर टेकन एज जीरो, सो दैट्स वॉट जीरो स्क्वायर नथिंग, जीरो स्क्वायर प्लस टू एज इट इज ए, ए बिकम्स जी बिकॉज एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एंड एस, एस मीन्स वॉट डिस्प्लेसमेंट. देखो डिस्प्लेसमेंट कितना किया है ए पॉइंट से बी पॉइंट तक, एक्स जितना डिस्प्लेसमेंट किया है. सो हियर एक्स, सो वी स्क्वायर इज इक्वल टू वॉट टू जी एक्स. पुट दिस वैल्यू इन दिस इक्वेशन, काइनेमेटिक के इक्वेशन में रखते हैं हम लोग काइनेटिक एनर्जी के. तो काइनेटिक एनर्जी एट पॉइंट बी इज इक्वल टू हाफ एम वी स्क्वायर की जगह पे क्या करेंगे, ये लिख देंगे टू जी एक्स. ये टू से टू कैंसिल हुआ, काइनेटिक एनर्जी एट पॉइंट बी इज इक्वल टू क्या आया एम जी एक्स हो गया. द काइनेटिक एनर्जी एट पॉइंट बी इज इक्वल टू एम जी एक्स. नाउ इन नेक्स्ट व्हाट वी आर गोइंग टू डू दिस, वी हैव टू कैलकुलेट एज वेल एज पोटेंशियल एनर्जी. टू कैलकुलेट पोटेंशियल एनर्जी एट पॉइंट बी इज इक्वल टू, मैं इसको ब्लॉक बना देता हूँ, एम जी एच. एच मीन्स वॉट हाइट. अच्छा मेरे को एक बात बताओ, अगर आपकी हाइट कैलकुलेट करनी है तो आप ऊपर से नीचे हाइट कैलकुलेट करते हो क्या? मतलब मैंने बोला कि आपका हाइट कितना है, गए आप चांद पे और चांद पे से अपना हाइट गिनना शुरू किया अर्थ तक, ऐसे गिनते हुए फिर डाउन साइड से अप साइड मीन्स पैर की साइड से सर की साइड अपनी हाइट को मेजर करते हुए फिर ऊपर से लेके नीचे तक, नहीं हम लोग क्या करते हैं पैर के साइड से मीन्स डाउन टू अप ये वाला रेशियो यूज़ करते हैं. तो हाइट यहाँ पे हम लोग डाउन से ऊपर देखेंगे, हाइट कितना है एच माइनस एक्स, तो वही रख देंगे हम लोग यहाँ पे एम जी एच माइनस एक्स. करिए मल्टीप्लीकेशन, एम जी से एच को मल्टीप्लाई करिए, एम जी से एक्स को मल्टीप्लाई करिए, क्या मिलेगा एम जी एच, पहला एम जी एच, माइनस को माइनस एज इट इज एम जी एक्स. ये आया पोटेंशियल एनर्जी एट पॉइंट बी. अब क्या करते हैं इसको, ये पोटेंशियल एनर्जी एट पॉइंट बी एंड काइनेटिक एनर्जी एट पॉइंट बी को हम लोग रख देते हैं टोटल एनर्जी के फॉर्मूला में. तो टोटल एनर्जी एट पॉइंट बी इज इक्वल टू काइनेटिक एनर्जी कितना आया एम जी एक्स प्लस पोटेंशियल एनर्जी कितना है एम जी एच माइनस एम जी एक्स. ये माइनस एम जी एक्स, ये प्लस एम जी एक्स कट गया. टोटल एनर्जी एट पॉइंट बी इज इक्वल टू एम जी एच. एक बात नोटिस करिए, ये एनर्जी आई है हमारी बी पॉइंट पे की, ठीक है बी पॉइंट पे का एनर्जी हमारा आ गया. अभी हम लोग क्या करते हैं सी पॉइंट पे का एनर्जी निकाल लेते हैं, उसके लिए भी वही करेंगे हम लोग. काइनेटिक एनर्जी एट पॉइंट सी इज इक्वल टू हाफ एम वी स्क्वायर. फॉर्मूला जो है वही, वी स्क्वायर को निकालने के लिए अगेन वी स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस टू ए एस. वी स्क्वायर इज इक्वल टू यू स्क्वायर कितना है जीरो, जीरो का स्क्वायर तो जीरो ही होता है, 2 को एज इट इज जी, ए जी बन गया यस, यस मीन्स फॉर डिस्प्लेसमेंट. अब ए पॉइंट से लेके सी पॉइंट तक डिस्प्लेसमेंट कितना करेगा, वो तो एच जितना करेगा, तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे एच लगा देंगे. इसको रख दीजिए आप ऊपर वाले इक्वेशन में, तो काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू हाफ एम टू जी एच. टू से टू कैंसिल, काइनेटिक एनर्जी एट पॉइंट सी इज इक्वल टू एम जी एच. अभी निकालते हैं पोटेंशियल एनर्जी एट पॉइंट सी, सी पॉइंट पे की पोटेंशियल एनर्जी. सी पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी, सी पॉइंट बोले तो कौन सा पॉइंट, ग्राउंड पे का पॉइंट. व्हेन ऑब्जेक्ट इज ऑन ग्राउंड एट दैट टाइम इट्स हाइट शुड बी जीरो, ग्राउंड पे तो हाइट क्या रहेगा जीरो रहेगा. तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला एम जी एच, इसमें एम जी को एम जी एज इट इज एच की जगह पे जीरो विच इज जीरो. पोटेंशियल एनर्जी एट पॉइंट सी कितना आया जीरो. नाउ व्हाट यू आर गोइंग टू डू दिस, पुट दिस काइनेटिक एनर्जी एट पॉइंट सी प्लस पोटेंशियल एनर्जी एट पॉइंट सी इन इक्वेशन दैट इज टोटल एनर्जी.
सो टोटल एनर्जी एट पॉइंट सी इज इक्वल टू काइनेटिक एनर्जी, कितना है काइनेटिक एनर्जी एम जी एच प्लस पोटेंशियल कितना है जीरो, मतलब टोटल एनर्जी एट पॉइंट सी इज इक्वल टू कितना आया एम जी एच। ये आ गई आपकी सी पॉइंट पे की एनर्जी। देखिए ए पॉइंट पे कितना आया टोटल एनर्जी एट पॉइंट ए कितना आया एम जी एच, टोटल एनर्जी एट पॉइंट बी कितना आया एम जी एच एंड टोटल एनर्जी एट पॉइंट सी कितना आया एम जी एच। इसका मतलब क्या है कि आप कहीं पे भी एनर्जी को कैलकुलेट करिए, एनर्जी हर पोजीशन पे, हर पार्टिकल पे, हर पॉइंट पे कैसी आने वाली है, कांस्टेंट आने वाली है। इसी पे से बनता है एनर्जी कंजर्वेशन लॉ, दैट लॉ स्टेट दैट एनर्जी कैन नाइदर बी क्रिएटेड क्रिएटेड और नॉर बी डिस्ट्रॉयड। It just convert from one form of energy to another form of energy. एनर्जी कंजर्वेशन क्या बोलता है कि एनर्जी क्रिएट भी नहीं कर सकते, डिस्ट्रॉय भी नहीं कर सकते, इट जस्ट कन्वर्ट फ्रॉम वन फॉर्म ऑफ एनर्जी टू अनदर फॉर्म ऑफ एनर्जी। दिस इज द सेकेंड पार्ट ऑफ फ्री फॉल। आई होप यू अंडरस्टैंड दिस फिनोमेनन। इफ स्टिल यू हैव अ डाउट सो यू कैन आस्क मी इन द कमेंट बॉक्स विच इज़ गिवन बिलो। अच्छा यहाँ पे एक बात आती है, यहाँ पे एक मेरा छोटा सा एक सवाल है, इफ़ यू नो दिस आंसर सो राइट डाउन इन द कमेंट बॉक्स इफ़ यू नो द आंसर। देखिए रॉकेट मालूम होगा आपको, हम लोग प्रपोल्शन स्टेजेस यूज़ करते हैं टू प्रोजेक्ट द सैटेलाइट। सो इन दैट केस व्हाट माय क्वेश्चन इज, हम लोग रॉकेट को भेजते हैं बराबर, लेकिन जब रॉकेट वापस आता है तो वापस जाते वक्त तो हम लोग फेजेस यूज़ करते हैं, फ्यूल यूज़ करते हैं, लेकिन चांद पे तो जाके कोई हमारा स्टेशन बने वाला नहीं है या फ्यूल टैंक बनाने वाला नहीं है, एचपी टाटा वगैरह ने वहाँ पे फ्यूल टैंक बनाया, वहाँ से फ्यूल भरो वापस आ जाओ, ऐसा तो नहीं है। फिर भी वो वापस आ जाते हैं, तो वापस आते हुए टाइम वो फ्री फॉल यूज़ करते हैं, नो डाउट फ्री फॉल को यूज़ करते हैं। फ्री फॉल में मैं ये बोल रहा हूँ कि एनर्जी हर पॉइंट पे कैसी होती है, कांस्टेंट होती है, हर पॉइंट पे कैसी होती है, कांस्टेंट होती है। फिर ऐसे क्यों होता है कि जैसे ही सैटेलाइट ऊपर से नीचे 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 आ रहा होता है उसकी वेलोसिटी जो है बढ़ती है। अगर एनर्जी कांस्टेंट है तो वो कांस्टेंट स्पीड से नीचे आना चाहिए, लेकिन ऐसे नहीं होता है। जैसे जैसे वो नीचे आ रहा होता है वैसे वैसे उसका एनर्जी जो है या फिर उसकी वेलोसिटी जो है वो इंक्रीज़ होती है। एनर्जी नहीं बोलेंगे हम लोग, उसको वेलोसिटी बोलेंगे, उसका वेलोसिटी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होता है। तो इफ़ यू नो द आंसर सो यू राइट डाउन इन द कमेंट बॉक्स। द क्वेश्चन इज जस्ट सिंपल दैट व्हाई व्हेन वी सेड दैट एनर्जी इज रिमेंस कांस्टेंट बट व्हेन सैटेलाइट और रॉकेट कम टुवर्ड्स द अर्थ सरफेस इट्स वेलोसिटी ऑलवेज इंक्रीजेस, इट्स वेलोसिटी माइट बीन इंक्रीजेस ऑल द टाइम, वेन एवर इट कवर द डिस्टेंस इट वेलोसिटी गेट इंक्रीजेस। सो वाई दिस थिंग्स हैपन्स यू हैव टू टेल मी इन द कमेंट बॉक्स विच इज़ गिवन बिलो। आई होप यू अंडरस्टैंड दिस फेनोमेनॉन। इफ यू हैव अ डाउट सो डोंट फॉरगेट टू आस्क मी, कमेंट बॉक्स इज देयर, एज सून एज पॉसिबल आई रिप्लाइड ईच एंड एवरी कमेंट। आई होप यू लाइक दिस वीडियो, इफ यू लाइक दिस सो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, थैंक यू। आई होप यू अंडरस्टैंड दिस फेनोमेनॉन। If you have a doubt, so ask me in the comment box which is given below. Otherwise, don't forget to like, share and subscribe my channel and turn on the bell notification. Whenever I upload the video, you'll get the notification. Thank you.